छोड़ दो देव, ना कोशिश तो करो। विमल गुटखा खाना छोड़ दो देव, ना पारो छोड़ दो देव, ना कोशिश तो करो। छोड़ सकते हो, वादा करो अजय देवगन के साथ नहीं रहोगे। तुम वादा कर सकते हो कि अभिषेक बच्चन के साथ नहीं रहोगी? अब तो लत पड़ गई है मुझे। कहाँ जा रहे हो तुम? अजय देवगन के पास जा रहा हूँ, हटो। नहीं नहीं, तुम अजय देवगन के पास नहीं जाओगे। ठीक है, नहीं जाऊंगा। तो लाओ तुम 5 रुपए दो। मैं क्यों दूं अपने पैसे? 5 रुपए का विमल खाऊंगा। अरे यार मान जाओ ना, तुम क्यों खाते हो गुटखा? लाओ लाओ 5 रुपए दो। देवगन के साथ नहीं रहोगे। तुम वादा कर सकते हो कि अभिषेक बच्चन के साथ नहीं रहोगी? अब तो लत पड़ गई है मुझे। कहाँ जा रहे हो तुम? अजय देवगन के पास जा रहा हूँ, हटो। नहीं नहीं, तुम अजय देवगन के पास नहीं जाओगे। ठीक है, नहीं जाऊंगा। तो लाओ तुम 5 रुपए दो। मैं क्यों दूं अपने पैसे? 5 रुपए का विमल खाऊंगा। अरे यार